तो वर्लपूल का यहाँ पर देख सकते हो वॉशिंग मशीन है 8 केजी का। इसको यहाँ पर रिपेयर करने के लिए आया हो। और देखिए यहाँ पर जो है इसमें क्या प्रॉब्लम है। जब भी इसको हम यहाँ पर वॉश मोड पे लगाते हैं तो वॉश मोड पे लगा लेता हूँ। यहाँ पर मैं वॉश मोड पर लगाने के बाद में यहाँ पर देखिए पल्सीटर चलता है, बट इसमें आवाज़ आता है दोस्तों। तो चलिए पल्सीटर को यहाँ पर हाथ से पकड़ के बता देता हूँ। तो देखिए पल्सीटर को मैंने हाथ से पकड़ लिया है। अभी देखिए यहाँ पर हाथ से पकड़ने के बाद में भी पल्सीटर जो नीचे से गियर बॉक्स है वो घूम रहा है, यानी कि इसका जो गियर बॉक्स है दोस्तों यहाँ पर जो है अंदर के गियर स्लिप हो चुके हैं, जिसके कारण इस तरीके से ये आवाज़ कर रहा है दोस्तों। तो चलिए फटाफट से जो है पल्सीटर को खोल लेते हैं। मशीन के पीछे की ओर से आते हैं। देखिए यहाँ पर हमने मशीन को चला दिया है, यहाँ से भी कोई दिक्कत नहीं है। गियर बॉक्स इसका फॉल्टी हो चुका है दोस्तों। तो फटाफट से जो है बेल्ट गिरा देते हैं और इसका गियर बॉक्स खोल लेते हैं। यहाँ पर गियर बॉक्स को रिप्लेस कर देंगे दोस्तों, तो प्रॉब्लम ये सॉल्व हो जाएंगी। आई होप जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।